हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक बम के। सो गाइस, अगर आप भी यूज करते हो Redmi Note 10, Note 10 Pro या Note 10 Pro Max, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में आप लोगों को यही बताने वाला हूँ आप इन तीनों मोबाइल में जो है रिंगटोन चेंज कैसे करेंगे। तो गाइस, आपको वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, ताकि जो भी मैं आपको सेटिंग बता रहा हूँ आपको अच्छी तरीके से समझ में आ सके। तो गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं क्वेश्चन के रिप्लाई जरूर करता हूं। तो गाइस, चलिए बिना देर के हुए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। फाइनली गाइस, आप लोग देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपने Redmi Note 10 Pro के मोबाइल स्क्रीन पे। अब मैं आप लोगों को यहाँ पे जो है रिंगटोन चेंज करके दिखा रहा हूँ। सिंपली सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जो है सेटिंग को ओपन कर लेना होगा। तो चलिए सेटिंग को ओपन करते हैं। और गाइस, सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पे मिल जाता है थीम का ऑप्शन। सिंपली थीम के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे ही थीम के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पहले तो आपको काफ़ी ज़्यादा थीम दिखेंगी, बट आप नीचे से देखेंगे तीसरे सेक्शन पे तो आपको यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन मिलता है। सिंपली इस रिंगटोन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। रिंगटोन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रिंगटोन दिख जाएंगे। उससे पहले मैं अप्लाई करने से पहले आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूँ कुछ ज़्यादा रिंगटोन, जिन्हें आप देख सकते हैं रेडमी के फ़ोन में जो कि टॉप है। आप देख सकते हैं सिंपली टॉप वाला ऑप्शन है। सिंपली यहाँ पे टॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके टॉप रिंगटोन भी देख सकते हैं। और यहाँ पे फ़िलहाल अभी के लिए जो नेचर रिंगटोन है वो फ़िलहाल यहाँ पे शो हो रहा है। तो चलिए मैं सभी रिंगटोन को आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। ओके, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सिंपली ए वाले नेचर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो नेचर जो है रिंगटोन वो सब यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो इसमें से कोई भी रिंगटोन आप जो है यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। ओके दोस्तों, और फिलहाल बात करते हैं तो यहाँ पे दूसरे रिंगटोन की। तो यहाँ पे हम जो थोड़ा ऊपर जाते हैं और यहाँ पे आपको मिलता है काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन, ऊपर आप लोग देख सकते हैं। सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ अलग टाइप के जो है रिंगटोन मिल जाते हैं। और सिंपली मैं आपको ये सब रिंगटोन अप्लाई करके दिखा रहा हूँ। फाइनली गाइस, ये आप लोग देख सकते हैं, ये वाला वॉक वाला रिंगटोन है। सिंपली मैं इस पर जो है रिंग का ऑप्शन जो बना हुआ है इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि रिंगटोन, टेक्स्ट मैसेज, नोटिफिकेशन, अलार्म। अब आप इसमें से किस पर जो है सेट करना चाहते हैं, रिंगटोन सेट करना चाहते हैं या टेक्स्ट मैसेज आने पर ये रिंग बाजे या नोटिफिकेशन आने पर ये रिंग बाजे या अलार्म में सेट करना चाहते हैं, सब कुछ यहाँ से आप सेट कर सकते हो। इसी तरीके से किसी और अगर रिंगटोन को आप सेट करना चाहते हैं, सिंपली उस रिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आपको चारों ऑप्शन मिल जाते हैं। जिस पर आप क्लिक करना चाहते हो उस पर क्लिक कर सकते हो। फाइनली दोस्तों, आप लोगों ने देखा इस तरीके से आप अपने फ़ोन में जो है रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं। एंड दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आए वीडियो को एक लाइक करना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी दिन एक ऐसी धमाल मचाने वाली वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।